बिना साउंड इफ़ेक्ट्स के मानो वीडियो में किसी भी तरह का दम नहीं है। तो भाई बड़े बड़े यूट्यूबर्स जो ये साउंड इफ़ेक्ट्स यूज़ करते हैं वो कहाँ से करते हैं और कैसे करते हैं, तो इस वीडियो में आपको वो दिखाते हैं कि आप साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ। नंबर 1 स्लैप, नंबर 2 सस्पेंस, नंबर 3 गन लोडेड। तो इस तरह की बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स वीडियोज़ हैं, आपको कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में बताते हैं आप। सो गाइस, सबसे पहले इस वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहेगी। जी हाँ, इस तरह के साउंड इफ़ेक्ट्स आप अपनी मोर वीडियोज़ में, बहुत सारी वीडियोज़ में यूज़ कर सकते हैं, फ़नी वीडियोज़ बना के, और इमोशनल जैसी बहुत सारी कैटेगरी वीडियोज़ पे आप कम करते हैं। तो इस तरह की आप वीडियोस पे साउंड इफ़ेक्ट्स यूज़ कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं मेरे स्क्रीन पे कैसे इसको डाउनलोड कर सकते हैं और कहाँ से इसका यूज़ होता है, कैसे इसका कौन सी साइट है। तो दोस्तों, फ़नी मोमेंट्स साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड करने के लिए, साउंड वीडियोस के लिए, और किसी भी तरह का कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा, और इस साउंड्स को आप डाउनलोड करके अपने चैनल पे, अपनी वीडियोज़ पे यूज़ करें विदाउट कॉपीराइट स्ट्राइक के। तो हम आ गए अपने क्रोम ब्राउज़र स्क्रीन पे, और क्रोम ब्राउज़र स्क्रीन पे आपको टाइप करना है यूट्यूब लाइब्रेरी। यूट्यूब लाइब्रेरी आप टाइप करेंगे तो आपके सामने यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी है, और इसके पेज को आप क्लिक करें और इसको ओपन कर लें। आपको यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे। तो दोस्तों, आपके सामने ये यूट्यूब लाइब्रेरी का फ्री म्यूज़िक आप देख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट्स स्टैंडर्ड। तो यहाँ पे बहुत सारे आपके साउंड इफ़ेक्ट्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट्स पे क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह के बहुत सारे ऑप्शंस हैं जहाँ पे आप अपनी वीडियोस पे ऑप्शन पे यूज़ कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे कुछ चूज़ करते हैं वेपन, तो आप देखेंगे गन से रिलेटेड जितने भी यहाँ पे म्यूज़िक साउंड्स इफ़ेक्ट्स हैं वो शो कर रही हैं। ब्रेकिंग ग्लास अगर हम चूज़ करते हैं, ब्रेकिंग ग्लास, तो इस तरह की ब्रेकिंग ग्लास है। मतलब आप यहाँ से इस साइड साउंड इफ़ेक्ट फ्री म्यूज़िक के इस पेज से आप बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियोस पे आसानी से यूज़ करें। किसी भी तरह का कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। बहुत ही सिंपल है। आप इसको अपने फ़ोन में अपने डेस्कटॉप मोड पे ओपन करके भी इस साउंड इफ़ेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको शायद ये वीडियो बहुत अच्छी लगी। अगर ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस, नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे हर एक इस तरह की वीडियो आप तक मिलती रहेगी। फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, टाटा।